आज के इस एपिसोड में हम देखेंगे कि पनीर भुर्जी किस तरह से बनाई जाती है। पनीर भुर्जी बनाना बहुत आसान है और बहुत ही जल्दी, बहुत ही कम टाइम में बन के तैयार हो जाती है। आप इसे लंच में ले जा सकते हैं, हस्बैंड के लंच में पैक कर सकते हैं, आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं और झटपट आपको बनानी हो कोई रेसिपी तो आप पनीर की ये भुर्जी बना सकते हैं। पनीर भुर्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पे 1 टेबलस्पून ऑयल को गर्म किया है और उसमें हाफ़ टी स्पून जीरा ऐड कर लिया है। जीरा स्प्लटर हो गया है, हल्का सा ब्राउन हो गया है। अब इसमें हम 3 मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने रफली चॉप कर लिया है, वो ऐड कर दिए हैं और इसको हम लाइट ब्राउन होने तक, हल्का सा गुलाबी होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो ये देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है, हल्की सी ट्रांसलूसेंट हो गई है। तो हम इसमें ऐड कर लेंगे अब जिंजर और गार्लिक का पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने 1/2 इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है, उसे क्रश कर लिया है। 6 से 7 कलियाँ मैंने ली हैं लहसुन की, उसे भी मैंने क्रश करके बारीक क्रश कर लिया है और 2 हरी मिर्च काट ली हैं बारीक, वो ऐड कर ली हैं। लहसुन का पेस्ट है ये। तो चलिए इसे मिक्स कर लेते हैं और इसको भी भूनते हैं 2 से 3 मिनट के लिए, जिससे लहसुन अदरक का कच्चापन निकल जाए और उसके साथ प्याज भी हमारी थोड़ी सी और ब्राउन हो जाएगी। तो इसे 1 से 2 मिनट के लिए इसी तरह से चलाते हुए भून लेंगे। तो ये देखिए हमारा लहसुन अदरक भी अच्छी तरह से पक चुका है इसमें। और अब इसमें ऐड करने वाले हैं हम बारीक कटे हुए टमाटर। तो यहाँ पे मैंने 2 मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और उसे मैंने चॉपर में चला लिया है, क्रश कर लिया इस तरह से। आप बारीक काट के भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको मिक्स कर लेंगे। साथ ही में हम कुछ मसाले ऐड कर लेंगे इसमें। तो मसालों में हम सबसे पहले ऐड करने वाले हैं यहाँ पे हल्दी पाउडर 1/4 टीस्पून, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, 1/2 टीस्पून कोरिएंडर पाउडर, धनिया पाउडर, 1/2 टीस्पून रेड चिली पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर 1/2 टीस्पून, आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं कम ज़्यादा। और यहाँ पे लास्ट में मैंने जीरा पाउडर ऐड किया है, 1/2 टीस्पून गरम मसाला पाउडर। नमक ले लेंगे स्वाद के हिसाब से, टेस्ट के अकॉर्डिंग, और मिक्स कर लेंगे इसे। आप चाहें तो अपनी पसंद से इसमें सब्ज़ी मसाला भी ऐड कर सकते हैं या आप चाहें तो इसमें पाव भाजी मसाला भी ऐड कर सकते हैं, तो उससे एक अलग सा टेस्ट आ जाता है। अगर आपके पास पाव भाजी मसाला या सब्ज़ी मसाला नहीं है तो आप जैसे मैंने सिंपल से मसाले ऐड किए हैं उसके साथ इसको बना के देखें, बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो अब इसको 2 से 3 मिनट के लिए इसी तरह से चलाते हुए भून लेंगे, जिससे टमाटर का पानी सूख जाए और टमाटर सॉफ्ट हो जाए। मसाला हमारा भुन चुका है, टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं और जो टमाटर थे वो अच्छी तरह से पक चुके हैं। तो अब इसमें हम पनीर ऐड करेंगे। मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है और उसको मैंने ग्रेट कर लिया है, तो वो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और पनीर डालने के बाद हम इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस इसे मिक्स करना है और हमारी पनीर भुर्जी बनके रेडी है। हल्का सा हरा धनिया आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो बस अब इसमें हम हरा धनिया ऐड कर लेंगे। बारीक कटा हुआ हरा धनिया हम इसमें ऐड कर लेंगे और ये हमारी बहुत ही टेस्टी सी डिलीशियस सी
पनीर भुर्जी बन के रेडी हो गई है। आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी लगती है और आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगी। तो आप इसे बच्चों के लिए ट्राई कर सकते हैं, ये बहुत ही अच्छी लगेगी बच्चों को। तो ये देखिए हमारी पनीर भुर्जी बन के रेडी है और इसे थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं और ठंडा होने के बाद ये इसका टेक्सचर चेंज हो जाता है, तो ये हल्की सी थिक हो जाती है। ये पनीर भुर्जी मैंने सर्व कर ली है और बहुत ही डिलीशियस लग रही है। तो इसे हम रोटी या पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। ये दिखने में बहुत टेस्टी लग रही है और खाने में भी उतनी टेस्टी बनी है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर ज़रूर करें। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्रेस कर दें। फ्रेंड सर्कल में, ट्विटर, व्हाट्सएप, फेसबुक पे आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट एपिसोड के साथ। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।